अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सभी बखैर खैरियत से होंगे। दिस इज मी आरिफ खान फ्रॉम AKRMs। 18 साल से कम उम्र के अफराद इन चीज़ों का शौक ना करें। हर किस्म का असला रखने के लिए आपके पास लाइसेंस का होना जरूरी है। हवाई फायरिंग से इज्तिनाब करें। शुक्रिया। तो व्यूअर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है क्रोएशिया के जो 3 मॉडल हैं H11, उसके बारे में हम आपको आज इसके बेनिफिट एंड फीचर्स के बारे में भी बताएंगे, इसके मुख्तलिफ कलर्स के बारे में आपको बताएंगे। ये 9mm के कैलिबर में आते हैं। वीडियो लास्ट तक देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले आपके सामने ये H11 का ब्लैक कलर में जो कि कॉम्पैक्ट साइज का पिस्टल है, ये 13 शॉट की कैपेसिटी के साथ आता है। आप चेक कर सकते हैं। फुल मेटल के इसके साथ 2 मैगजीन आते हैं, जैसे कि आप चेक कर सकते हैं। और इसके साथ एक एक्स्ट्रा मैगजीन आता है जो कि 11 शॉट होता है। ये इसका जो है तो इंडिकेटर हो गया, जो मैगजीन का इंडिकेटर होता है। पिस्टल अगर ग्रिप के लिहाज से चेक किया जाए तो बहुत ही परफेक्ट ग्रिप है, इसके एमओएस के साथ आता है। और अगर साइड्स की अगर हम बात करें तो बहुत ही खूबसूरत साइड है, नियॉन साइड है। फर्स्ट के जो इसके ये रेड डॉट आप चेक कर सकते हैं, नियॉन साइड्स हैं इसके साथ। और इसके साथ अपना एक क्लीनिंग किट आता है, एक इसके साथ ये एक्स्ट्रा ग्रिप आता है। इसमें एक आपको FD कलर भी मिलेगा, आप चेक कर सकते हैं। सॉरी, ये लास्ट में FD कलर है। तो इसके साथ एक मैगजीन जो है तो वो ये नॉर्मल जो 11 शॉट का स्पेयर मैगजीन है, ये ब्लैक कलर के टिप में आता है। और ये दूसरा मैगजीन जो है तो FD कलर में आता है। ये सेम टू सेम आप कह सकते हैं कि ग्लॉक 19X का कलर है। और बहुत ही खूबसूरत इन्होंने ये इसकी फिनिशिंग की हुई है। MOS इस पे भी आपको मिलेगा। और इसमें एक और जो स्पेशल मॉडल है इसका, वो उसकी भी मैं आपके साथ रिव्यू करने जा रहा हूँ। ये इसका थ्रेडेड बैरल है, ये आप चेक कर सकते हैं। इसको ये थ्रेड भी लग सकता है। इसके साथ भी 2 मैगजीन, तो ये आप चेक कर सकते हैं। ये इसमें थ्रेडेड बैरल है, इसका ये अलग से आपको थ्रेड भी मिलेगा। और एक इसका ये और थ्रेड इसमें जो लगा हुआ है, जो कि 0 रिकॉइल, इस पिस्टल का जो अपना रिकॉइल होता है इस थ्रेड की मदद से वो भी बिल्कुल 0 हो जाता है। अगर पिस्टल की ग्रिप की इचिंग की बात करें तो आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत शाइनिंग की इचिंग है, आप चेक कर सकते हैं। और ये पिस्टल भी आपको MOS मिलेगा। और ये पॉकेट साइज पिस्टल है या कॉम्पैक्ट साइज पिस्टल है, आप चेक कर सकते हैं। और ग्रिप के लिहाज से बहुत ही परफेक्ट ग्रिप है इस पिस्टल्स की। और ये आपको 2 मुख्तलिफ कलर में मिलेंगे, जो कि थ्रेडेड बैरल जो है तो वो सिर्फ और सिर्फ ब्लैक कलर में आती है। और नॉर्मल साइज जो है तो वो आपको ब्लैक एंड FD कलर में मिल सकती है। आप चेक कर सकते हैं मेरे हाथ में इसकी ग्रिप बहुत ही एग्जैक्ट एक्यूरेट ग्रिप है इसकी। और कॉम्पैक्ट साइज है, पॉकेट के लिए बहुत ही बेस्ट पिस्टल है यूज करने के लिए। 9mm के कैलिबर में है। अभी आते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो प्राइस के बारे में मैं आपको अपडेट करना चाहता हूँ। पहले जो है तो H11 मार्केट में काफ़ी टाइम बाद H11 आए हैं। जैसे कि अभी H11 का आना बहुत ही मुश्किल है, या इसमें HS9 के मॉडल थे वो आ रहे थे, लेकिन H11 कॉम्पैक्ट साइज जो है तो बिल्कुल मार्केट से आउट थे। तो अभी इस वजह से इसके थोड़े प्राइस में भी इंक्रीज हुआ है, इसका प्राइस भी थोड़ा सा अपडेट हुआ है। थ्रेडेड बैरल का जो H11 है ये आपको मिलेगा AKRMs की तरफ से फुल एंड फाइनल 3,30,000। और जो FD कलर है ये आपको मिलेगा 3,05,000। और जो ब्लैक कलर है ये आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 3 लाख का। ये तीनों पिस्टल 9mm के कैलिबर में आते हैं। ये थी आज की हमारी सब कॉम्पैक्ट पिस्टल्स के बारे में रिव्यू, जो कि H11 का मॉडल है, मेड इन क्रोएशिया है और 9mm के कैलिबर में आता है। इसके प्राइस के बारे में भी मैंने आपको अपडेट किया, बेनिफिट एंड फीचर्स के बारे में भी मैंने बताया आपको। और मजीद इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबाना ना भूलें। हमें अपनी कीमती राय से कमेंट बॉक्स में जरूर आगाह करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। वस्सलाम, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।